राधे राधे। सबसे पहले गौ माता को हमने दाना डाला क्योंकि गेस्ट फर्स्ट। आज का प्लान वैसे सिंपल ही था, पक्षियों को दाना देना, लेकिन उसके बाद जो सीन स्टार्ट हुआ ना वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल था। चारों तरफ कबूतरों का मिनी एयरपोर्ट एक्टिव हो गया। एक दाना गिरा नहीं कि दो और लैंड हो गए, फिर चार, फिर पूरा स्क्वाड। इस बीच भागवत गीता का एक गहरा संदेश याद आता है, जो बिना किसी लालच के, बिना स्वार्थ के दान करता है वो असल में अपने कर्म को शुद्ध करता है। पक्षियों को खिलाना सिर्फ दाना डालना नहीं होता, ये दया, करुणा और धर्म का एक छोटा सा प्रमाण है। और हाँ, ये सिर्फ पुण्य की बात नहीं, ये हमारी मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। छोटा सा काम, लेकिन दिल को जो सुकून मिलता है ना, वो प्राइसलेस होता है। आज के लिए बस इतना ही। दाना डालो, पुण्य कमाओ और चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल ले जाओ।